हेलो दोस्तों, नमस्कार। एमएसएम प्लान यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत। अगर आपके पास भी हैं इस तरह की रिमोट कंट्रोल वाली कार और आपको बार बार सेल लगाना पड़ता है, तो आज हम इसमें लगाएंगे लिथियम वाला एक सेल और सी पिन वाला सॉकेट, ताकि आप इस कार में बार बार सेल बदलने की नौबत न आए और आप सी पिन चार्जिंग से आराम से चार्ज कर सकते हो। तो बने रहे वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों, फाइनली हमने ये सॉकेट लगा दिया चार्जिंग वाला। और ये चार्जिंग वाला सॉकेट जो एक तार है, हमने इस पे रेड कलर पे लगा दिया है प्लस पे, और एक तार है जो माइनस वाला या हमने माइनस पर लगा दिया है। और ये चार्जिंग होगा और वापस इधर सप्लाई भी देख रही है। तार एक सेल के अंदर लगा हुआ है जो कि प्लस के अंदर है, और ये रेड वाला प्लस है, तो प्लस वाला प्लस में लगा देना है और माइनस वाला माइनस पे लगा देना है सेल का। और फिर ये सॉकेट का कनेक्शन कर देना है, जिससे वापस ये सेल चार्ज भी होगा। तो दोस्तों, इसको हम चालू करके देखते हैं। तो दोस्तों, हमने फाइनली ये चार्जिंग वाला सॉकेट लगा दिया है, जो इधर आप ये ढक्कन खोलने के बाद यहाँ चार्जिंग होगा। जो चार्जिंग लगाना है आपको हर घर में मिल जाता है ये वाला चार्जिंग, और इसको वापस लॉक भी हो जाता है। तो ये बहुत ही सेफ्टी और इजी है। और हमने यहाँ पर लगा दिया है सॉकेट, और ये लिथियम का सेल लगा दिया, और ये लिथियम का जो प्लस वाला है यो जो प्लस पे लगा दिया, जो बाहर सेल पे लगा हुआ था, और ये प्लस वाला प्लस पे लगा दिया, और ये माइनस का है और माइनस पे लगा दिया, और इधर भी माइनस का सेल पे लगा हुआ है तार। तो ऑलरेडी आपको ये वायरिंग समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आई है तो कोई बात नहीं, आप कमेंट बॉक्स में जाकर वापस कमेंट कर सकते हैं। तो हम चालू करके देखते हैं। और इस सेल को भी हमने यहाँ पर लूज नहीं है, ये इसको भी हमने चिपका दिया है।
तो इसको हम चालू करते हैं। तो दोस्तों हमने जो रिमोट वाली सेल बार बार बदलने पड़ते हैं वो वाली कार रिमोट कंट्रोल हमने इसमें चार्जिंग वाला रिमोट कंट्रोल कार बना दी है फाइनली। और आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।